الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم. يا الله جو کچھ پڑھ سن رہے ہیں اس میں ثابت قدمی فہم عطا فرمائیے، اس کو پڑھنے سمجھنے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، اس کے پڑھنے سمجھنے عمل کرنے میں کوئی کوتاہی ہو تو معاف درگزر فرمائیے. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. چلیے، سو کون سی آیت سے کون سی آیت تک کا یہ مضمون چل رہا تھا؟ کون ہمارا پڑھی تھی تین آیت؟ جی سر، 80 سے لے کے 98 تک یہ مضمون چلے گا، جب حضرت موسیٰ بنی اسرائیل کو لے کے مصر سے نکلے تو پھر جو واقعات پیش آئے یہ سارا اس کا خبر. میں ابھی 80 یس وی آر ایٹ 86 ہو گئی تھی، اس کو क्विक रिवीजन करते हुए बढ़ेंगे. चलो, सो बी केयरफुल. जी सर, बिल्कुल स्लो. ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमान. इसमें ये आयत आई थी जब अल्लाह ताला वो जब हजरत मूसा वहां पे गए थे तूर पे, तो उस کے بعد جو پیچھے ان لوگوں نے بنی اسرائیل نے کیا اس کے بارے میں اللہ فرما رہے ہیں خال اللہ. یہاں پہ خالہ کا ہمیں فائل پتہ ہے کہ کون فرما رہے ہیں، تو اس وجہ سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ خال اللہ، اور جو فائل ہے اس پہ آخر میں دمہ لگتا ہے، اس وجہ سے اللہ کو اللہ کہیں گے، خال اللہ. اور یہ ہے فیل فائل ہے اس میں، اور اللہ جو فرما رہے ہیں وہ یہ ہے کہ انا کا جملہ ہے، دو سر جملوں میں، ایک جو انا ہوتا ہے اس کو مشبہ بالفعل کہتے ہیں، یعنی وہ پورا فعل نہیں ہے لیکن اٹس لائک ا فعل. سو انا سے جو ایک اسم کی خبر دی جاتی ہے کہ اس اسم میں کیا اس نے کیا کیا یا اس کے بارے میں کیا بتایا جا رہا ہے، تو یہاں انا کا اسم جو ہے وہ نا جو ہے وہ انا کے نون کے ساتھ ہی ملا ہوا ہے، تو اس میں ہم کہیں گے کہ انا کا اسم نا ہے، جو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے لیے کہہ رہے ہیں، وہ ضمیر اللہ پہ جا رہی ہے کہ نا یعنی ہم. تو اللہ کے بارے میں خبر دی جا رہی ہے کہ قد فتنا قومک من بعدک. قد جو چیز اس کے لیے یوز کرتے ہیں کہ جو ماضی قریب میں ہوئی ہے، کہ ابھی ریسنٹلی ایسا ہو چکا ہے، کہ فتنا یہ ایک فعل ہے، فتنا، اور اس میں ہی اس کا فائل بھی آگے موجود ہے نا کی شکل میں، تو فتنا یہ روٹ ورڈ ہے، اس کا مطلب ہے وہ فتنہ کیا. اور یہ ثلاثی مجرد صحیح ہے کیونکہ اس میں کوئی حرف علت نہیں آیا ہے، تو فتنے میں آزمائش میں ڈال دیا. روٹ ورڈ پھر ایک بار بولو.
पाताना, ये इसीलिए यहाँ पर इसमें मर्ज हो रहा इसमें है, यहाँ शब्द आया, और ये इसलिए इसको अगर खोलेंगे तो फतह ना होगा, फिर बाद में ना होगा, उसकी वजह से जमीर भी होना चाहिए, ये तशदीद के साथ जबर है, फतन्ना। जी। चलिए, तो कौम का ये हजरत मूसा से खिताब है, इसलिए उनको कह रहे हैं यहाँ पे दो इस्म मिल रहे हैं, एक तो कौम है वो इस्म है, और का जो है वो जमीर है, और जमीर भी इस्मी कहलाती है। तो जब दो इस्म मिल के एक ही इस्म बना रहे हैं तो वो कहलाता है, क्या कहते हैं उसको, मुरक्कबे इजाफी, यानी दोनों मिलके एक ही इस्म बना रहे हैं, यानी कौम का, ये दो चीजें नहीं है, कौम आपकी जो है वो एक ही इस्म है। तो अल्लाह ने हमने मुब्तला कर दिया आपकी कौम को, मिम बादी का, तो किसको मिन जो रिफर है वो कर रहा हर्फ जार है, इसका मतलब ये है, कि किसको रिफर कर रहा है ये भी बताते जाओ। हर जमीर का रेफरेंस अगरचे के अच्छा, फ्रेंसी का की लेकिन जमीर फिर जा रही है हजरत मूसा की, यस, जमीर जब कौमा भी का जी, बोलेंगे, हजरत हाँ जमीर जब भी बताएंगे तो उस कौम, जो है उसको किसको रिफर कर रही है, जमीर अपनी जगह बिल्कुल बेमानी हो जाती है जब तक बिल्कुल इसका ना है। आपने यहाँ से ही बताया अल्लाह के लिए है, वतन्ना भी अल्लाह के लिए है, और ये जी डायरेक्ट कलाम है यहाँ से, दिस इज द डायरेक्ट कलाम, कौन जी हजरत से है वो मूसा जी, तो डायरेक्ट का की कलाम। जमीर हजरत मूसा पे जा रही है, क्योंकि अल्लाह डायरेक्ट कलाम कर रहे हैं उनसे कि आपकी कौम, हजरत मूसा के लिए का की जमीर जा रही है, फिर ना मिन डायरेक्ट हर्फ कलाम कौन जार है, से कर और है, जी अल्लाह का डायरेक्ट क्योंकि वो कलाम कलीमुल कहाँ लग से कहाँ तक है। सर पूरा ही है, फइन्ना कद फतन्ना कौमका मिन बादी का, पूरा ही नहीं बोल यहाँ सकते, तक खाला छोड़ देंगे, खाला छोड़ जी, देंगे, हाँ फइन्ना से, इन्ना से जी, फइन्ना कद फतन्ना कौमका मिन, चलिए। तो मिन के बाद जो भी हर्फे जार के बाद जो भी आ रहा होता है इस्म, तो वो उस वो हमेशा जार जर लेता है, इसलिए वो मिमबादी हो गया। और वैसे ये बाद जो है, क्योंकि एक जर्फ है, एक टाइम बता रहे, तो ये जर्फे जमाना है, तो जर्फे जमा हो गया। और का की फिर जमीर हजरत मूसा पे जा रही है कि आपके बाद, यानी जब आपने वो जगह छोड़ी और अल्लाह ताला के वहां ऊपर मिलने के लिए गए, तो बाद में आपके क्या हुआ, हमने आजमाइश में डाल दिया। फिर इसका मैंने वाह जो यहाँ खास पे आ रहा है, ये सिर्फ एक एंड किया, बात के खास मायने दिया था मैं कल, क्या बात, क्या खास मायने, आपके बाद नहीं, तुम सही मायने नहीं से। नहीं यानी कि हाँ, आपने बताया था सही मायने से कि कल के लिए, आप गैर मौजूदगी में, हाँ आप गैर गैर मौजूदगी में मौजूदगी में, गैर मौजूदगी में मिम्बादी मूसा बतो, मूसा अलैहि सलाम का जी, इंतकाल के बाद, लेकिन बाद का लफ्ज एब्सेंस के लिए, आपके गायब आने में, आपकी गैर मौजूदगी में। एंड व्हेन दिस थिंग हैपेंड, जी सर वो 1 महीना 40 दिन रहे थे, 40 डेज, 1 महीना 10 दिन, सो ऑल दिस थिंग्स ये उस कब है, व्हेन विल दे अच्छा, हैपन, कब हुई वो, जब वो 40 40 जी, दिनों में नहीं हुई, तो फिर अच्छा, ओ वो 40 दिन में नहीं सर हुई। वो जब ऊपर गए नहीं हुआ, मैं बताया था परसों, ये 30 दिन तो सबको ऐलान ये पूरे करके, टाइम, नहीं 30 दिन तो सबको ऐलान ओ दस करके, नसीहतें करके, वक्त बता के कि मैं इतने दिन के बाद आने वाला हूँ, वो जो 10 दिन बढ़ गए, वो जो 10 दिन एक्स्ट्रा ठहरना हाँ पड़ा, उसमें उन्होंने कहा कि मूसा अलैहि सलाम तो गए, उसमें वो अल्लाह को प्यारे हो गए, अब वो आने वाले नहीं है ना, तो ये सारी हरकतें वो 10 दिन में हुई जिसमें अल्लाह उनको स्टे एक्सटेंड किया गया था, एंड देर वॉज
नो वे टू जी इन्फॉर्म मैंने दिस वो तस्वीर मिस कर दी थी कल, जी यस यस 10 दिनों में, ये जो 10 दिन थे जिसमें वो लोग एक्सपेक्टेड थे 30 डेज के लिए तो आने के लिए, और फिर वो 10 दिन और रुक गए, उसमें ये टाइम में ये हुआ। फिर ये वाह जो आ रहा है ये सिर्फ एक एंड के लिए आ रहा है कि एक बात यहाँ खत्म हुई पूरी और अब एक और बात शुरू हो रही है कि वअदल्लाहुमुस्सामिरी। तो ये जल्ला इसका रूट, ये एक फेल है और इसका रूट वर्ड है जल्ला, तो क्योंकि इसमें लाम रिपीट हो रहा है इसीलिए उस पे शद्दा लगा है, और जब भी किसी फेल के रूट वर्ड में उसके ला एन और लाम कलिमा सेम होता है तो हम उस फेल को कहते हैं कि ये मजाफ है, इसकी किस्म जो है वो मजाफ है। तो ये एक इसको हम बस मजाफ कहेंगे, इसमें सलासी मुजर्रद तो नहीं है क्योंकि ये अलग अलग नहीं है। और फिर इसका रूट वर्ड का मतलब होता है वो भटका, जल्ला वो भटका, लेकिन यहाँ पे अलिफ जो है वो मजीद फी ही है जिससे इसके मायनों में थोड़ी सी तब्दीली आती है और उसका मतलब है उसने भटकाया। और इस फेल में अभी तो गायब है वो जो फाइल है इसका ही, वो भटकाया, और हुम जो आ रहा है वो जमीर है जो कि जा रही है बनी इसराइल की तरफ और वो इसके साथ अटैच है, और ये इसका मफूल बिही है और जो कि मुकद्दम है क्योंकि नॉर्मली मफूल बाद में आता है, इसका फाइल बाद में आ रहा है तो उसको हम कहेंगे फाइल मौकर है, यानी पहले और बाद में कोई मुश्किल वर्ड्स अगर लग रहे हैं तो मुकद्दम पहले आने को कहते हैं और मौकर आखर में आने को कहते हैं। तो सामिरी हमें कैसे पता लगा ये इसका फाइल है, क्योंकि सामिरी के आखिर में उसका रफा वो क्या कहते हैं उसको, रफा रफा लगा हुआ है पेश, तो सामिरी उसका अदल्ला का फाइल है कि किसने भटकाया उनको, सामिरी ने। सो आई थिंक इट्स क्वाइट, इससे ज्यादा डिटेल तो मुझे नहीं पता कि अगर मैं कर सकती हूँ। दैट्स आज सामिरी हो, समेत अच्छा सामरी एक इस्म है, अलिफ लाम लगा है उसको हम कहते हैं मारफा बिल लाम है, ये इस्म मारफा बिल लाम है यानी मारिफा है, एक खास किस्म के किसी के लिए यूज हो रहा है जो एक कबीले का नाम है, और उसमें एक खास और आदमी था जिसका नाम था मूसा बिन जफर, तो उसका यहाँ जिक्र हो रहा है कि उसने भटका दिया हम उनको बनी इसराइल को। यस यू डिड ए गुड जॉब। अब इसके बाद किसी को कोई डाउट है तो बिला तकल्लुफ नए पुराने कोई एतराज़ नहीं है। यू कैन आस्क एनी डाउट 1, 2, 3 मिनट्स। अगर कोई यस तकल्लुफ करके खामोश बैठेंगे उम्र भर नहीं सीख सकते। अगर किसी को कोई डाउट है तो ज़रूर पूछ सकते हैं। सगरा बेगम, आर यू फॉलोइंग? सगरा, नहीं है, क्लियर है मेरे लिए, जी गुड सर गुड। अब समझ क्लियर है। में आ रहा है ना? आहिस्ता आहिस्ता रास्ते पे आ रहे हैं। चलिए, लेट्स मूव टू द नेक्स्ट आयर। लिख ले रही हूँ सर, सर अल्लाह। चलिए, चलो कम ऑन। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। फरज आ मूसा, जी सर पढ़ रही हूँ, फरज आ मूसा इला कौमी गदबाना आसिफन, ये आप काला या कौमी ठीक है। अलम यईदकुम रब्बुकुम वादन हस, किसको रजा को खींचे क्यों? अलम यईदकुम, शुरू से वो आयन को जरा आयन की तरह पढ़ने, फरज आ एन की तरह पढ़ने की कोशिश कर रही थी, फरज आ मूसा इला कौमी ही गदबाना आसिफन, काला या कौमी अलम यईद कुम रब्बुकुम वादन हसना, अफताल अलैकुम अल अहदु अम अरदतुम अन यहिल अलैकुम गदबुम मिन रब्बिकुम फखलफतुम मोईदी। सो इस
के स्लैश सर लगाएंगे, बात सुन आप फरजा उनके बाद क्या मूसा बात इला फाख कौमी असफन तक। फाख हाँ लफ तुम के बाद क्या पढ़े। अखलफ तुम कहाँ है, फाखलफ तुम मोईदी मोईदी नहीं होता, अगर मीम पे पेश होगा या वाव होगा तो मो पढ़ा जाएगा, माओ। माओ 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 ईदी। अरे हाँ सर, इसमें तो यस मैं गड़बड़ हमेशा ही करती, इसमें तो माओ ईदी। यस सर अरे कितनी गलतियां करती। अच्छा कोई सर, बात इसके कोई बात। स्लैश जो है, पहला स्लैश ऐसे फन पे लगेगा मेरे ख्याल से, तो पूरा होगा। कौमी ही पे लगा लो, कौमी ही पे लगा चले लो। कौमी ही पे लगा, ठीक है। बदबाना आसिफन पे एक, फिर खाला पे एक, नहीं कोई फिर जरूरत नहीं। या कौमी से लेके। अच्छा ठीक है, फिर या कौमी अलम इतकुम रब्बुकुम वादन हसना। सर ये पूरा होगा क्योंकि पूरा एक मेक सेंस कर रहा ठीक है। है। फिर अफ़ातातकुमुल आहदु तक एक लगेगा, गुड। फिर अम अरत से लेके रब्बीकुम तक एक, फिर चलिए एंड तक एक है। फखलफ तुम मौईद, पूरे जनरल रब्बी को मीनिंग एक अच्छा बार बता लेंगे, अच्छा फिर उसके इसके बाद एनालिसिस करेंगे। ठीक है। फराजा मूसा, तो ये जब सब कुछ हुआ, जब बातचीत अल्लाह ताला से, फिर उसके बाद फा इसलिए आ रहा है कि अभी उसके बाद रजा वो लौटा, कौन वो लौटे मूसा, इला कौमी ही तरफ उसकी कौम के, गदबाना गुस्से में और असिफन अफसोस करते हुए, और काला फरमाया उन्होंने, या कौमी ए मेरी कौम, अलम क्या नहीं, या इदकुम वो वादा किया था तुमसे, इसने रब्बुकुम तुम्हारे रब ने, वादन हसना वादा एक अच्छा, मतलब हसना मतलब एक बहुत अच्छा वादा, हसना हसन जो होता है एहसन वादा। फिर अफताला में अलिफ अलग ही, ये वादे कौन से वादे का जिक्र है? क्या हुआ व्हाट इज दिस वादा? या कहीं भी इस सर, वादे का अल्लाह ने फरमाया था कि आप अपने साथ 70 बनी इसराइल को लेके आएंगे, तो फिर मैं वहां पर आपको एक शरीयत अता फरमाऊंगा उनके सामने। ठीक है चलिए। तो से पहले सवाल आ रहा है, आ क्या फा तो ताला, ये तूल से निकला है, तवील हो गई, अलैकुम तुम पर, तुम सब पर, आहदू अल आहदू का मतलब सर अहदे दौरे को कहते हैं, एक जो एक स्पेसिफिक टाइम होता है, जैसे किसी की हुक्मरानी होती है, वो कहते हैं हम इसका ये अहद था, उसका ये मुद्दत थी, ये दौर था, वो टाइम क्या तुम्हारे लिए ज्यादा तवील हो गया, अम या फिर अरद तुम इरादा किया तुमने या चाहा तुमने, अन के आई यहिल्ला के वो जाहिर हो, अलैकुम तुम सब पर, गदबुन मिन रब्बिकुम रब तुम्हारे तुम सब के रब की तरफ से, तुम पर गजब जाहिर हो जाए या नाजिल हो जाए या उतर आए। फा और तो अखलफ तुम, तो इस वजह से खलाफा मतलब खिलाफ किया तुमने मौईदी। सर ये वादा तो होता है, और मौईदी मेरा ख्याल है मुझसे किया हुआ वादा, इज दैट राइट, यस या बस मेरा वादा, या मुझसे किया हुआ वादा, मीम जो लग रहा है उसकी वजह से मुझे लगता है कि मुझसे किया हुआ वादा होगा ये। बिल्कुल बिल्कुल मुझसे क्या। दैट वाज गुड। चलिए फिर इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड के बाद एक बार मैं उसको फिर ब्रीफ कर रहा हूँ, फिर उसके बाद तुम इसकी एनालिसिस ठीक है करेंगे। श्योर, ये जो कंटिन्यूएशन है वहाँ पर 10 दिन में अल्लाह सुबहान तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम को खबर दे दी थी कि किस तरह कौम आजमाइश में मुब्तला हो चुकी है,
अब वो क्या है आगे उसका पूरा वाक्य आने वाला है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ इत्तला दी गई किस आजमाइश में मुब्तला हुई थी, ये सब मूसा अलैहिस्सलाम को नहीं बताया गया था। अब उसके बाद वो 40 दिन पूरे होने के बाद रजा मूसा, ठीक है, और उसके बाद मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर से लौटे, रजा के माने लौटना, वापस होना, मूसा इला कौमी ही, अब ये सब उसमें एनालिसिस में होगा अपनी कौम की तरफ। अब यहाँ पर हम जो चीज़ डिस्कस करेंगे ये मूसा अलैहिस्सलाम और रजा में क्या ताल्लुक़ है ना, इला कौमी ही क्या है, डेट वी विल डू इन एनालिसिस। अभी तो हम एक बैकग्राउंड अंडरस्टैंडिंग पूरी आयत का मतलब समझे, तो ये एक बात पूरी हो गई, इसीलिए हम यहाँ पर स्लैश लगाए थे। अब जब लौटे तो उनको पहले से ही मालूम था कि कौम एक फितने में पड़ गई, लेकिन ये नहीं मालूम था कि इस कदर शदीद फितने में कि अल्लाह को छोड़कर जिसकी हज़ारों नेमतें उनके ऊपर मिस्र में क़याम के दौरान नाजिल हो चुकी थी, उनको भूल कर फिर एक नया बछड़ा या किसी बछड़े को माबूद बना लिए थे, उसकी इबादत कर रहे थे, उसके सामने नाच गा रहे थे। तो व्हेन ही सॉ दिस, और मूसा अलैहिस्सलाम ये व्हाट इज दिस वर्ड, ये हम उसमें भी करेंगे सर्फ में, गजबाना ये दो तरह से यूज़ होता है, एक मिडिल लेटर ज़बर से भी होगा, मिडिल लेटर ज़ेर से भी होगा, गजीबा गजबा, ये सिर्फ एराब की बड़ी बाज़ जगह बहुत अहमियत होती है, बाज़ जगह अहमियत नहीं होती है, जहाँ बहुत अहमियत होती है वहाँ रिसर्च भी करना पड़ता है कि ये गज़बा से है या गज़ीबा से है, गज़बा के क्या मायने होते हैं कोई बता सकते है अदर देन हमारा, व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन गज़बा एंड गज़ीबा? कोई नहीं, गज़बा गज़ब किया गया। क्या हो गया मुमताज? नहीं सर, नहीं, कैसा होता पर्सियन में, गजीबा हाँ कैसा होता परसों गजब, हम मझूल कर रहे थे जुमे की गजब क्लास से में है थे, सर, तुम जुमे की क्लास में थे, गजब जुमे की क्लास में थे आप, ऐसा करना है हाँ, पिछले जुमे को एक ग्रामर की क्लास, गजब करना यानी गुस्सा करना, अच्छा ये वो है सोहरा है, परसों आप थे ना जुमे को क्लास में थे, मैं आपको मजहूल का फर्क बताया था उसका कंस्ट्रक्शन कैसा होता है, उसमें पेश होता है मिडिल लेटर पे जेर होता है, वो गजीबा नहीं, नहीं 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 थी सब मैं क्लास में, अब ये बोल रहे हैं कौन, ये सोगरा है मुमताज है, दोनों आवाजें आ रही हैं, सोगरा की भी आवाज आई थी, नहीं पता नहीं क्या, चलो सर गजब गजब आप बोले तो यानी बीइंग एंग्री गुस्सा करना, गजब करना और गजीबा ऐसा सोची, गजीबा उसने गुस्सा किया है। अच्छा चलिए मैं बता रहा हूँ, ये बहुत अहम चीजें हैं जिसको नोट कर लेना है, पहले दो रूट वर्ड लिख लीजिए, एक गजबा और एक गजीबा, अपने पास कापी कलम तो लेके ही बैठते होंगे, लिख लीजिए हुमैरा, कैन यू डिफरेंशिएट बिटवीन गजबा एंड गजीबा? सर गजाबा वो गजब किया वो गुस्सा किया, और गजीबा गुस्सा किया गया, इसमें फाइल का पता नहीं है कि अरे किसने दिया ने किया, बच्चे दिया ने बता शुरू कर, नहीं आप ही ने तो कहा गजीबा होता हुआ सर गजीबा जुड़ रहा, तो गजीबा नहीं होता, गजीबा
फर्स्ट लेटर हमेशा मरफू रहेगा, मिडिल लेटर जेर रहेगा, फिर थर्ड लेटर को कोई चेंज नहीं करेंगे. इट वॉज द वेरी सिंपल फेल ए मजहूर मजहूल डेट आई एक्सप्लेन ऑन लास्ट फ्राइडे. कि उसके अंदर जरूरी है. बिल्कुल, मैंने कहा शायद ये कोई डिफरेंट है. चलिए नाउ टेक डाउन द मीनिंग. गजब कर लेना, वो फलां की जायदाद गजब कर लिया, उसकी मर्जी के बगैर कोई चीज छीन लेना किसी से, वो गजब कहलाता है. गजब कर लेना, किसी चीज को छीन लेना, किसी की मर्जी के बगैर हासिल कर लेना, इट्स विद फतह ऑन द मिडिल लेटर. गजीबा जो है वो गुस्से में आना, वो गुस्सा हुआ. सी द लॉट ऑफ डिफरेंस इन द मीटिंग मीनिंग. गजब कहेंगे वो गजब कर लिया, वो छीन लिया दूसरे की मर्जी के बगैर, ताकत के बलबूते पे या फिर जो है दौलत के बलबूते पे किसी की कोई चीज़ उससे अनलॉफुली हासिल कर लेना, वो बड़ा गाजिब है भी कहते हैं. वो लोगों की जो चीज़ों को छीन लेता है. गजबा, गजबा है तो ही वॉज एंग्री या वो गुस्सा हुआ. अब ये उसी से एक लफ्ज़ निकला है, वो हालत गुस्से में गजबान, हालत गुस्से में. और आसिफा क्या है? रंजीदा, गमजदा. कौम को इस हालत में देखा तो मूसा अलैहिस्सलाम को बहुत गुस्सा आया. तो वो जब लौटे तो उन्होंने क्या देखा और उसकी वजह से क्या हुआ? गजबाना आसिफा, बहुत गुस्से में भी आए, गुस्से की हालत में और अफसोस की हालत में लौटे अपने कौम की तरफ. ठीक है, जब आए तो फिर अब उनको एड्रेस करना भी ज़रूरी था और फिर अपनी कौम को खिताब किया. खाला, अब यहाँ से उनका डायरेक्ट कौम डायरेक्ट खिताब है, जिसको हम इन्वर्टेड कामास में रख सकते हैं, पंक्चुएशन बता सकते हैं. यहाँ पर अभी एक कलाम उन्होंने किया, ये डायरेक्ट उसमें कोटेशन में है. ये क्या कहा? ये खाला है कहने वाले, अब ये अल्लाह सुबहान व तआला नहीं है बल्कि मूसा अलैहिस्सलाम है, खाला मूसा. क्या कहा? या कौमी, ये नादा मुनादा के साथ है कि उन्होंने अपनी कौम को पूरे फातिहा में भी मगजूब आया तो इसी का होगा. गजब है वो, हाँ गजब से मखदूब जिन पे गजब किया गया. चलिए, या कौमी, ये नादा मनादा. फिर ये उसके बाद उन्होंने सवाल किया, लम यईदुकुम, ये सारी बातें उससे पहले हो गई थी, जिसका पहले जिक्र नहीं हुआ, वापसी के बाद हो रहा है. जाने से पहले उन्होंने अल्लाह सुबहान तआला की नेमतें कौम को याद दिलाई थी और ये एडवाइस भी की थी कि अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं करना और गैबाने में, आपके गैबाने में हारून अलैहिस्सलाम की इत्तबा करना, उनकी बात मानना, सारी चीज़ें. और ये भी जाने का मकसद भी बता दिया था कि अल्लाह ने तुम्हारे लिए एक शरीयत देने का वादा फरमाया है और वो शरीयत लेने के लिए मुझे 30 दिन के रोज़े कोहे तूर पे रखना है. एवरीथिंग वाज मेड क्लियर टू हिज नेशन. और जाने से पहले सारी नसीहतें, तमाम अंबिया का काम था. ये नबूवत के काम है कि वो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी किसी वफ्त को किसी लड़ाई के लिए भेजना होता तो उस वक्त जो है आप बुलाते, सबको पहले नसीहत करते क्या करना चाहिए. तो वैसे ही जो उन्होंने नसीहत की कि ही वॉज गोइंग ऑन ए टूर टू तूर, टूर पे जा रहे हैं और फिर कैसे रहना एक महीने तक, अल्लाह के सिवा किसी की बात नहीं, अल्लाह की तमाम मेहरबानियों का जिक्र फरमा दिया. अब उसी को याद दिला रहे हैं, मैं पहले कह के गया था कि अल्लाह ने एक वायदा किया है तुमसे,
और बड़ा प्यारा वादा है कि इससे बेहतर और क्या होगी कि एक कानून हयात जिंदगी अता करने वाले थे कि कैसे काम करने से, किस शरीयत पे चलने से अल्लाह सुबहान तआला राजी होंगे, वो देने के लिए एक सेक्लूजन में बुलाया। 1 महीने तक रोजे रहने का हुक्म हुआ, उसके बाद तौरात का कुछ हिस्सा लिखा हुआ आपके हवाले किया जाने वाला था, वो किया भी गया और वो तख्तियां लेके भी आए थे। तो ये तुमसे वादा क्या, उसी वादे का जिक्र पहले कर चुके थे। अब ये ऐसे ही कंस्ट्रक्शन है, यही कुरान की बलागत है कि जाने से पहले उनकी तकरीर होती तो वो दिलचस्पी नहीं होती खारी को, जो आने के बाद याद दिला रहे हैं मैं जाने से पहले ये सारी बातें तुमको बता के गया था, मैं एक अहम मिशन पे जा रहा हूँ और अल्लाह सुबहान तआला मुझे तुमको एक शरीयत देने का वादा फरमाया है, तुम्हारे लिए वो शरीयत लेके आऊँगा। तो क्या अल्लाह ने तुमसे एक बेहतरीन वादा नहीं किया था? और ये फिर कोई जाके 6 महीने नहीं रह गए थे, 2 महीने नहीं रह गए थे, साल भर नहीं रह गए थे, एक 10 दिन का फ़र्क हुआ था। 30 दिन का वादा, खुद मूसा अलैहि सलाम को भी 30 दिन के लिए आने का हुक्म हुआ था, उनको भी नहीं मालूम था कि 10 दिन की उसमें तौसी होगी, और फिर कोई ऐसा ज़रिया नहीं था कि कौम को वाकिफ़ कराते। उसके ऊपर उन्होंने दूसरा डायरेक्ट कलाम है कि वो वादे में कोई बहुत देर तो नहीं होगी, हाँ ये फिर इस्तेफामिया हो गया, फा जो है फिर अतफ है, ताला ताला मैंने तूल हो जाना, तवील हो जाना, अलैकुम अलहदू, ये फिर हम अभी सर्फ में करेंगे या नहू में करेंगे कि अहदू पे ये पेश क्यों आया, यानी ये दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड। अब वो जो अहद था क्या बहुत लंबा हो गया तुम्हारे लिए, 10 दिन सबर नहीं कर सकते थे? दिस वॉज द सेकेंड स्पीच और सेकेंड क्वेश्चन, हर एक जो है या कौमी आलम क्वेश्चन की सूरत में इंफॉर्मेशन, ये क्वेश्चन की शिकल में, क्या वो मेरा गायब होना, मेरा जाना, मेरी गौर मौजूदगी तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा हो गई थी, तवील हो गई थी? फिर तीसरा पार्ट यहाँ से शुरू हो रहा है, ये सवाल भी किया, अम अरद तुम अलैकुम गज़ब मिन रब्बिकुम, या तुमने ये इरादा किया कि उतरे तुम पर गज़ब तुम्हारे रब की तरफ से, या तुम ये चाहते थे कि तुम्हारे रब की तरफ से तुम पर गज़ब उतरे, इसीलिए फिर ये फा या फिर ये चौथी बात यहाँ पर हो रही है। पहले पहला सवाल, दूसरा सवाल, तीसरा सवाल, ये मैं लिख भी देता हूँ। पहला सवाल, ये पहला सवाल, पहला सवाल छोटा सारा, पहला सवाल, फिर ये दूसरा सवाल और ये तीसरा सवाल, फिर उसके बाद ये उसका कंक्लूजन, वा अख लफ तुम मौदी, या तुम जो है मेरे से जो वादा था उसके खिलाफ जाना चाहते थे, इसीलिए शायद तुमने मेरे वादे के खिलाफ किया। मूसा अलैहिस्सलाम से भी वादा करे थे कि हम आपकी बातों पे अमल करेंगे, अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं करें। अभी ये बात कंप्लीट नहीं हुई, कलाम कंप्लीट नहीं हुआ, बात तो पूरी आगे की, उनका जब जवाब आएगा फिर और दूसरी बातें हारून अलैहिस्सलाम से पूछोगी, फिर सामरी से पूछोगी, तो उस वक्त जाके वो 98 तक पूरा कलाम मुकम्मल होगा। ये पूरा एक टुकड़ा है जिसमें कलाम में तवातुर है, तवातुर माने रब्त है, कनेक्शन है, अब वो कनेक्शन के बगैर कोई बात समझ में नहीं आती। तो दिस इज़ द हिस्टोरिकल बैकग्राउंड एंड द कंप्लीट मीनिंग आफ्टर रिटर्निंग फ्रॉम तूर, मूसा अलैहिस्सलाम वाज
वेरी एंग्री एंड वेरी सोरोफुल एंड ही आस्क्ड फोर क्वेश्चंस एंड द बनी इसराइल आर एक्सपेक्टेड टू आंसर ऑल द फोर क्वेश्चंस। पहला सवाल उन्होंने यही किया कि क्या अल्लाह ने तुम्हारे से एक बेहतरीन वादा नहीं किया था। दूसरा ये कि क्या मेरा गायब होना कोई तवील अरसे का था या तुम खुद ये चाहते थे कि अल्लाह का गज़ब तुम पे नाजिल हो। अब दैट आंसर विल कम इन 87 इंशाल्लाह। दिस इज 86। 87 की जो आयत आएगी ये पूरे सवालों का जवाब बनी इसराइल लेंगे। इज इट क्लियर? ये पूरी बात सिर्फ ये मेरी तरफ से है, लेकिन अल्लाह के कलाम को आप समझ रहे हैं तो अब अल्लाह के कलाम को समझिए फिर इसमें क्या मैसेज है और शैतान किस तरह हर वक्त हर नफ्स के साथ लगा हुआ रहता है और उसको भटकाने में देर नहीं लगती और इंसान को भटकने में भी देर नहीं लगती। इसलिए अपने दुश्मन से लड़ाई के लिए हमेशा तैयार रहना चाहिए। वो लड़ाई बंदूक तलवार और बर्छों से नहीं लड़ी जाती बल्कि दैट इज़ ओनली विद इंटेंशन। वो कल्ब और दिमाग के लिहाज से नफ्स के लिहाज से लड़ी जाती है। उसको समझना कि कौन सा फेल शैतानी है और कौन सा फेल अल्लाह के हुक्म के मुताबिक है। वो नफ्स की लड़ाई है, वही शैतान से लड़ाई है, वरना कोई चाकू छुरी गन पिस्तौल लेके शैतान से लड़ना नहीं है। तो एक कौम जो इतनी इनायतों के बाद, उससे पहले भी उनके ऊपर अल्लाह सुबहान तआला की बेशुमार इनायतें थी, जब वो नाफरमानियाँ किए तो फिरौन के अजाब में उनको मुब्तला कर दिया अल्लाह। फिर एक अरसे के बाद जब उन पे रहम आया और उनको फिरौन से नजात दी तो 10 दिन नहीं ठहर सके। ये सिर्फ मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा नहीं है, पूरी कुरान को तवज्जे से पढ़ो, उससे पहले भी ऐसा हो चुका है ना? खुद हमारे बारे में भी गौर करके देखो कि हम हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की उम्मत में से हैं, बनी इसराइल भी उनकी उम्मत में से हैं और नसरानी भी उन्हीं की उम्मत में से हैं, और जब इस्माइल अलैहिस्सलाम के बाद भी कुछ अरसे तक सही हज होता था, सही अल्लाह की इबादत होती थी, कोई उसमें मूर्तियां या उसमें आइडल्स काबे में नहीं रखे गए थे, बुत परस्ती नहीं शुरू हुई थी, लेकिन थोड़े ही दिनों में अल्लाह सुबहानहू तआला के एहसानों को इंसान भूल जाता है, उसके ऊपर दिलों पर रस्ट आ जाता है। अब वो भूल की वजह से एक आदमी एक मूर्ति लाया, फिर एक कबीले वाले एक मूर्ति लाए, 365 मूर्तियाँ हो गई और फिर सब अल्लाह को भूल के उन मूर्तियों की खुशनुदी के लिए हज करते थे, उनका तवाफ करते थे, कुर्बानियाँ करते थे, उनसे फाल लेते थे, ये सारी खराबियाँ आ गई। तो फिर उसी सूरत में उन खराबियों को दूर करने के लिए अल्लाह सुबहानहू तआला को आखिरी नबी उस जमा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजना पड़ा। तो मूसा अलैहिस्सलाम की आमद का भी यही मकसद था कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सारी तालीम भूल चुके थे और गुमराही में बहुत जल्दी मुब्तला हो जाते थे। कोई जल्दी होता है, कोई देर से होता है, बहरहाल गुमराही में मुब्तला होता है। वही बात यहाँ पर भी है कि हालांकि बेहतरीन मैसेज इब्राहिम अलैहिस्सलाम, इस्माइल अलैहिस्सलाम और इसहाक अलैहिस्सलाम और फिर मूसा अलैहिस्सलाम से पहले जितने अंबिया आए थे वो दे चुके थे, लेकिन दे फॉरगॉट दैट मैसेज। और ये अब रिसेंटली इतनी तकलीफ की जिंदगी फिरौन के पास गुजार के वहाँ से आज़ाद होके आए थे एंड विद इन नो टाइम दे फॉरगेट ऑल द बाउंटीज ऑफ अल्लाह सुबहानहु तआला, अल्लाह की तमाम मेहरबानियों को भूल के फिर ये आगे देखेंगे आपके उनका जवाब क्या है, उनका क्या जवाब।
इज इट क्लियर? द बैकग्राउंड इज द बैकग्राउंड क्लियर? लेकिन ये मेरा इंटरप्रिटेशन है. वी हैव नॉट अंडरस्टूड दिस आया एंड व्हाट लेसन इज देयर. व्हाई अल्लाह सुबहानहु तआला इज डिस्क्राइबिंग इज ए एडमोनिशन फॉर अस. इसमें हमारे लिए भी कोई मैसेज है या सिर्फ मूसा अलैहिस्सलाम का गुस्से में आना, अपनी कौम से सवाल करना, यही मकसद है बयान करने का. दैट इज व्हाट इज कॉल्ड तदब्बुर. और इसी का हुक्म कुरान में दिया गया है कि एक किस्से का एक टुकड़ा है, पूरा किस्सा भी हम पढ़ रहे हैं. तो इस टुकड़े में, इस आयत में, इज देयर एनी मैसेज फॉर टुडे? नहीं, किस्से के तौर पे बोलेंगे तो फिर ये तो कोई तारीख की किताब नहीं है. और हमारी जनरेशन, हम या फिर आने वाली जनरेशन या जो हमारे बाद आ रही है, जिसकी जिम्मेदारी हम पे है, उनको ये किस्सा सुनाएंगे तो व्हाट लेसन विल दे लर्न? हर आयत में, हर आयत के एक टुकड़े में एक लेसन है हमारे लिए, जो अल्लाह सुबहानहु तआला ये बयान कर रहे हैं. कोई किस्सा नहीं बयान कर रहे हैं, बल्कि हाउ दिस हैपन. हमको एक ऐसे दुश्मन, अनदेखे दुश्मन से हमेशा डरना है, जो हमेशा हमारे नफ्स के करीब है और किसी वक्त भी उसको उचक लेने के लिए तैयार रहता है. एंड दिस हैज हैपेंड एंड नो वन कैन बोस्ट. दुनिया में कोई आदमी भी ये दावा नहीं कर सकता कि वो शैतान के बहकावे में नहीं है. कोई नहीं कर सकता सिवाय अंबिया के. इज इट क्लियर नाउ? द बैकग्राउंड इज क्लियर? यस सर. जी सर. Come on, now the surfi tahleel. Chal chal, abo sukoon se samjhate hue sabko. Fa raja. Ji. Fa jo hai wo ek harf hai surfi tahleel mein. Raja a fail hai. Aur iska root word bhi raja a hi hai. Aur ये सुलासी मुजर्रिद सही है क्योंकि इसमें कोई हर्फे इल्लत नहीं आ रहा. और उसका मतलब होता है वो लौटा, यानी जो इसमें फेल में अभी वो गायब है, इसका फाइल वो लौटा. मैस्कुलाइन जेंडर, थर्ड पर्सन सिंगुलर, वो लौटा. मूसा, आगे जो मूसा आ रहा है ये इस्म है, इसमें अलम है क्योंकि ये एक खास नाम है और अभी इस अभी के लिए ये एक इस्म है और कुछ नहीं है. फिर इला एक हर्फ है. कौमी, कौम भी एक इस्म है. और ही जो है जमीर है, और ये जमीर जा रही है हजरत मूसा की तरफ कि उसकी कौम से, यानी हजरत मूसा की. फिर गदबाना इस्म है और असिफन भी इस्म है. फिर है खाला. अब ये एक फेल है, इसमें फेल और फाइल मौजूद हैं, यानी वही थर्ड पर्सन मैस्कुलाइन जेंडर सिंगुलर पर्सन एंड माजी. खाला, खा आला, इसमें बीच में एक अलिफ जो है वो हर्फ इल्लत आ रहा है, इस वजह से हम इसको कहेंगे कि ये महमूज एन है, यानी बीच में आ रहा है. तो या फिर कहेंगे मौतल अजवफ भी कह सकते हैं. इसका मतलब है वो जब कहा. जब कहेंगे या मजारे कहेंगे तो अब नेक्स्ट टाइम के लिए हमेशा मारूफ या मजहूल भी कहना. फेले माजी मारूफ, माजी मारूफ ये भी कहना पड़ेगा. अब तक सिर्फ माजी कहते थे. पिछले जुमे की क्लास के बाद जब भी कोई फेले माजी या फेले मजारे तो हम नहीं कर रहे हैं, लेकिन उसमें भी मारूफ और मजहूल होता है. तो एक और क्वालिटी फेल की बढ़ा लेना हमेशा कहने में, माजी मारूफ है ना, अजवफ या फिर महमूजुल जो भी कहना है, अजवफ. ठीक है, हम एक लफ्ज का इजाफा करना माजी मारूफ. ठीक है. अब आगे फिर या जो है वो हर्फ निदा है और कौमी जो है वो इस्म है और मुनादा भी कहेंगे, वो बाद में कहेंगे या अभी कहेंगे पता नहीं.
यानी जिसको खिताब किया जा रहा है वो कौमी। अलम में जो है ये दो वर्ड, एक तो आ है जो कि सवालिया इंशाइया सवालिया है, और लम जो है वो हरफे नहीं नफी है जो कि माजी के लिए आता है। लम कोई माजी में काम हुआ होता है उस पे लम आता है, और लन जो आता है वो मजारे के लिए आता है, लम हमेशा माजी के लिए आता है। तो ये माजी का हो गया। और अब आगे याईद कुम, ये फेल है, इसका रूट वर्ड है वा आदा, और वा आदा में क्योंकि वाव आ रहा है हरफ इल्लत, तो इसको या तो कहेंगे महमूजुल फे फा या फिर कहेंगे मौतल मिसाल वावी, मिसाले वावी। और ये मुजारे में जाते हुए वाव ड्रॉप हो जाएगा, यही दुकुम। कुम क्या है जी? कुम जमीर है जो कि प्लूरल सेकंड पर्सन प्लूरल मैस्कुलाइन जेंडर के लिए आती है, और ये इस वक्त यहाँ पर ये बनी इसराइल की तरफ ये जा रही है कुम। तो फिर है अच्छा याई दुकुम, ठीक है। रब्बू कुम, रब्बू भी एक इस्म है, और कुम जमीर है वो भी इस्म ही है, और कुम की फिर जाके जमीर जा रही है बनी इसराइल। फिर वादन ये एक इस्म है, और हसनन इसकी सिफत है, वैसे ये इस्म ही है, और या फिर इसको अभी से फिलहाल सिफत कहेंगे या फिर नहवी तहलील में इसको सिफत कहेंगे। चलिए आई डोंट नो, इस्म है इस्म, ठीक। चलिए अफताला, ओ वापस जाके नहवी करूं या पूरे की पहले सरफी कर दूं? कर ले इसको पूरा कर लो, करना था तो यहीं से इतने एक एक्सरसाइज को करना था, अब जब कर रहे हैं तो यहाँ करो। बेहतर यह होगा कि एक एक स्लैश की अगर हम सरफी और नहवी करें तो ज्यादा अच्छा है। एज यू विश, अगर आप अब तक जितने पढ़े हैं इसको नहवी तहलील करना चाहते हैं तो शुरू करिए। आइंदा से ये याद रखिए कि एक स्लैश की पहले सरफी कर लेंगे तो लोगों को जहन में भी रहेगा। अब कैन यू काउंट द कलिमात इन द फर्स्ट स्लैश? हाउ मेनी कलिमात आर देयर? ठहर जाने तो एक सेकेंड। फातिमा कैन यू काउंट द कलिमात? जी सर। सर पहले वाले में है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 सर। कौमी तक फरजा मूसा इला कौमी गजबानी आसिफा? नहीं नहीं नहीं, गजबान आसिफा तो बाद में, कौमी तक कौमी तक 1, 2, 3, 4, 5, 6 सर 6 हैं। ये 6 कलिमात हैं, ठीक है। उसी के एनालिसिस या नहवी तहलील या नहवी एनालिसिस ग्रामेटिकल एनालिसिस ये कर रही है। चलिए क्या कहा था आपने? जी सर, तो फा जो आया ये हो गया, निकाल दिए फा जो है वो, फा जो है वो नतीजतन है निकाल दिया क्योंकि ये उसके बाद ऐसे हुआ, और ये फिर फा जो है हर्फ है तो उसके बाद ऐसे चीज का है। आफ्टर कंप्लीटिंग 40 days एट टूर, क्या ना, सारी चीजों को फा रिपीट कर रहा है। अब वहां से राजा मूसा जी करने के बाद राजा, अच्छा अब ये तमाम राजा मूसा वो और गौर करें एक बात पे, ये गौर करें कि अगर ये फाइल है तो इसके एराब क्या होना चाहिए, इसके आखिर में क्या होना चाहिए, कोई एक इसको छोड़, अगर ये एक को छोड़ के खुराशी मुजरा खुराशी को छोड़ के कोई एक बताए इसके एराब फाइल है या रजा का मूसा लौटे, इसके एराब यहाँ पर या पे क्या? दम्मा, यहाँ दम्मा है, दम्मा आएगा फाइल, यहाँ दम्मा है फाइल पे नहीं है लेकिन वो मबनी है ना इस, व्हाट इज मबनी? व्हाट इज मबनी मतलब ये मबनी है ना, ये मबनी मीन्स उसपे कुछ चेंजेस नहीं आते, एराब में चेंजेस नहीं आते उसमें।
चुनिया थे। सर उसकी रिफाई जबी हालत और नस्बी हालत सेम रहती है, तीनों हालतों में वो एक ही एराब के साथ होता है, उसको मबनी बोलते हैं। सर अरबी नाम जो होते हैं नॉन कोई ऐसे नॉन अरबिक नेम्स भी मबनी में आते हैं, जमायर पूरे मबनी में आएंगे, इसमें शहरा मबनी होते हैं और इसमें मौसूल मबनी होते हैं, उनके ऊपर किसी आमिल का असर नहीं होता। ये फेल है और इसका एक फाइल है, फाइल के ऊपर ये फेल अमल करता है, इसको आमिल कहते हैं, लेकिन चूंकि ये इस्म है ये किसी भी फाइल के तौर पे इस्तेमाल हो या मफूल के तौर पे इस्तेमाल हो या जार मजरूर के तौर पे इस्तेमाल हो तो फिर इसकी जो असली हालत है वही हालत बाकी रहेगी, उसके अंदर कोई तब्दीली नहीं आएगी उसके एराब में। एराब से मुराद ये सिर्फ आखिरी हर्फ के एराब है। मूसा हर हाल में मूसा रहेगा, नखाला मूसा रहेगा और राहितू मूसा, राहितू मैंने मैं देखा मूसा का क्या मुकाम है, मूसा अलैहि सलाम को मैं देखा। मूसा का क्या मुकाम है, राहितू मूसा, कोई और बोलो, मफूल मफूल है, तब उस सूरत में भी मूसा मूसा रहेगा। और फिर मिन कौली मूसा, कौली मूसा, मूसा अलैहिस्सलाम का कौल, ये मुजाफ मुजाफ इलैह है, यहाँ मूसा मुजाफ इलैह है, तो उसका क्या मुकाम, उसके क्या एराब होना चाहिए, उजेर होगा, लेकिन ऐसी सूरत में भी मूसा नहीं तब्दील होगा। तो ये मबनी वगैरह भी ये बताना सर्फ का, जिसका सर्फ का काम है, नहू का काम नहीं है। ये जितने बहुत से ऐसे जमायर हैं या इस्म हैं जो उनके अंदर कोई तब्दीली नहीं होती। अफ़ाल भी जो हैं फेल की कस्म है, उसमें भी कोई तब्दीली नहीं होती किसी वजह से, कहीं कहीं होती है लेकिन वो भी सर्फ बताएगा कहाँ होती है। चलिए एक हो गया, फिर उसके बाद दो हरूफ आ रहे हैं, यहाँ पर दो हरूफ का ताल्लुक, दो कलिमात का ताल्लुक हम देख लिए, एक कलिमा फेल है, एक उसका दूसरा इस्म है, एक फेल है, इस्म है, इस्म उसका फाइल है। कमान कंटिन्यू। इला हर्फ जार है और कौमी ही जो है वो कौम भी एक इस्म है और ही जमीर है वो भी इस्म है, तो वो दोनों मिलके मजाफ मजाफ इले यानी मुरकब इजाफी बन के जार मजरूर हो रहे हैं, इला की वजह से जार हो रहे, कि जब वो फिर सब कुछ होने के बाद वो मूसा लौटे तरफ उसकी कौम के, यानी ही की जमीर मूसा अलैहिस्सलाम पे जा रही है उनकी कौम की तरफ। ये बोलो, फिर गजबाना जो है वो एक फीलिंग है गुस्से, यहाँ पर ये क्यों हालत हो गई। उमरा एक बार तर्जुमा मैं पूरा कर दिया था, पूरी आयत समझा दिया था, फिर क्यों ये जरूरत पड़ी कि ये छह कलिमात में रिश्ते मालूम करते फिर रहे हैं, कोई तो काम नहीं है क्या हम लोगों को। सर तो पता ये लगे कि कौन लौटा और किससे उन्होंने बात की, किससे कलाम किया, अब जब तक इस पे हमें पता नहीं लगेगा तो हमें कैसे मालूम चलेगा। और जो जार आता है वो जार भी इस वजह से आता है कि वो डायरेक्ट बात नहीं हो सकती कि मूसा लौटे कौम की तरफ लौटे, इस वजह से जार आ रहा है। जब तक हमें ये सारी चीजें नहीं मालूम चलेंगी कि कौन बात कर रहा है, किससे बात कर रहा है, कौन लौटा, तो कैसे बात समझ में आएगी। बस तो ये आप डायरेक्ट अल्लाह, और ये सब कुछ करते करते सर ये सर खुद ब खुद कुरान की माशाल्लाह समझ आनी शुरू हो जाती है। जब तक हमें पेश और उसका मफूल का नहीं पता था, फाइल का नहीं पता था, ये एक मुरक्कब का नहीं पता था कि ये इजाफी बन के एक ही इस्म बनता है, ये कोई दो चीजें नहीं है अलग अलग, कौमी ही मुरक्कब इजाफी कहने का मतलब ये होता है कि ये कोई दो अलग चीजें नहीं है बल्कि एक ही
दो इसम मिलके एक ही इसम बन रहे हैं, तो देखो ये चीजें इम्पोर्टेंट यहाँ है। पर कितने कलिमात हैं, ये पहले छह हो ऐसे गए और अब जो वो हो दो, गए, अच्छे हो गए अब दो आ रहे हैं ना, कल। तो यहाँ एक अलग स्लैश लगा है तो उसके माने ये दो स्लैश अब उसके बीच में दो कलिमात हैं। ये दोनों में कोई ताल्लुक दो है या हर कलिमात एक अलग अलग है? दोनों अलग अलग हैं सर, बिल्कुल अलग अलग है। अब इनका क्या मतलब मुकाम है? फीलिंग्स अलग अलग फरजा फीलिंग फरजा एक मूसा हाल का है, किस कौमी हाल में आए, रिजवान। हाँ किस किस हाल में आए, वो गुस्से की हालत में आए तो इसको हम कहेंगे ये हाल है। जिस हाल में वो आए वो वेरी गुस्से गुड, की हालत में आए हालत में ठीक। और अफसोस की हालत में आए तो वो भी जी। तो हाल नंबर वन और हाल नंबर टू है आसिफन, अफसोस करते हुए उस यस, हाल और में क्या आए। कह सकते हैं हाल नंबर वन या हाल नंबर टू की वजह क्या कहेंगे? सानी हाल अव्वल और सानी और क्या कह सकते हैं? दो के इसमें लिए अगर वाव बीच में आ रहा होता तो अत नहीं तो भाई, नहीं है ना वो, क्यों लगा रहे हैं? दो हैं तो क्या जी बोलेंगे? तो हालानी, हालानी। हालानी अच्छा दो दो हालानी ठीक है सर, ओके आदतें बयान हालानी कर रहे हैं, एक हालत गुस्से की थी और एक अफसोस की थी। इस दो हालतों में लौटे, ठीक है, वेरी गुड। अब हालानी उसके में बाद फिर यहाँ से सवाल शुरू हो रहे हैं, एक ठीक दो तीन चार। है। अब ये तो एक दो तीन एक खाला या कौमी पे अगर एक स्लैश तीन लगाएंगे चार तो एक दो तीन है छः सर, सात आठ कलम नौ चार पाँच दस छ आठ नौ सर, ग्यारह। अदबानी या को भी सर, या को भी अलग करेंगे तो सर 11 होते हैं हसनन तक, तो कौन से या को अलग याइद कर? कुम में भी एक जमीर है तो वो दो चीज नहीं, इसको सर, हम तक खाला से लेके हसन हसना तक या को अलग नहीं कर सकते, या ईदू को, या ईदू अच्छा वो या है। हाँ कौमी एक अलबत्ता या की जगह सब्स्टिट्यूट आ गया उसको, फिर वो अगर वहां से एम्प्टी हो गया तो फिर हम काउंट करेंगे, लेकिन ये हैं वो वादा किया इसमें मिला हुआ है तो इसको एक ही करेंगे। सो इट्स टोटल 10 कलिमा सर। सर, तो एक ही है सही है सर, याइद कुम एक ही है ठीक है सर, यस यस चलिए, चीज के साथ उसका कॉमी फाइल यहाँ अब तक हो गया, सेटअप ठीक है। तो हो गया। खाला जी तेल इस वो या जो है हरफे निदा है और कौमी मुनादा है जिसको खिताब किया जा रहा है। अलम अलम अलिफ जो आ जो आ रहा है ये वो तो जो अलम इंशाइया अलम पढ़ सवालिया रही है कि सिर्फ क्या मुहर्रम में, अलम नहीं ये मुहर्रम में बैठते हैं अलम अलम। इसको थोड़े से सांस का एक क्वार्टर हिस्सा छोड़ के उसको पढ़ेंगे, अलम आलम आलम या ईद हुकुम, लम अलम अलम जी पढ़ें जब से, वो अलम मुहर्रम में बैठते हैं। जी अलम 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 अलग अलग दो अलग अलम याइद बोलेंगे तो कुम फिर वो याइद कुम उसके माने भी अलग हो जाएंगे, और फिर वो अलम अलम गम के मायनों में भी होता है, निशानी के मायनों में भी होता है, वो अलम होगा। हाँ अलग है, इसमें हमजा है दो तो हर्फ हैं क्योंकि अलम पढ़ते वक्त अलम अलम नहीं पढ़ेंगे, यस नहीं आ लम। अलम ठीक है। याइद कुम फिर एक फेल आ गया तो इसके अंदर इसका रूट वर्ड है वा आदा, तो वो और या जो आ गया वो या कहाँ जाएगा, ये वादा कहाँ जाएगा, यहीदू, कुम तो हो गया तुमसे वाद, वो वादा आ गया यहीदू, आगे आ रहा है सर, अभी या जो है ही नहीं आ रहा है। वादा याइद वो वादा किया कुम तुमसे, तो कुम जो आ गया ये मफूल आ गया और मफूल मुकद्दम हो रहा है क्योंकि इसका फाइल जो है वो रब्बू जो पेश हमें नजर आ रहा है कि ये मरफू है, तो वो रब्बू और कुम जमीर मिलके दोनों फिर मुरकबे इजाफी बन के
याइद कुम का फाइल बन रहे हैं कि तुम्हारे रब ने वादा किया ही हो गया कुम तुमसे, तो कुम जो है वो बनी इसका फाइल कौन है, याइद कुम का ये मफूल हो गया, याइद कुम हो गया, रब कुम पूरा होगा, रब्बू नहीं होगा खाली, ठीक है सर। मैंने पूरा ही बोला है कि पूरा इजाफी मुरक्कब बन के वो इसका फाइल बनेगा, और कुम जो है वो मफूल है और मफूल पहले आ रहा है, इसलिए हम उसको कहेंगे कि मफूल मुकद्दम है, और फाइल चूंकि मफूल के बाद आ रहा है इसलिए हम कहेंगे कि फाइल मुअक्खर है। फिर वादन जो है वो इसका याइद कुम का मफूल नंबर सानी बन रहा है, मफूल सानी बन रहा है नंबर टू, के किससे किया था, किससे किया था और क्या किया था, वो एक वादा किया था। दैट्स वेरी गुड सर। वादन जो है वो मफूल मुतलक बन सर, मुतलक बन रहा है क्योंकि वादा याइद कुम वादा पहले आ गया, तो इस वजह से वादन दोबारा लिख नहीं है, दोनों मफूल ही हैं कि याइद कुम तुमसे क्या वादा किया, याइद कुम वादन, याइद वादा वादन हसनन जो है वो एक अच्छा वादा, तो वो वादे की सिफत बयान हो रही है कि किस किस्म का वादा किया, तो वो उसकी सिफत बन गई हसनन, एक अच्छा वादा, बेहतरीन वादा, एक बहुत खूबसूरत वादा। फिर आफत आफताला, इसमें तीन हरूफ आ रहे हैं, एक तो आ रहे फिर फा आ रहे फिर ता आ रहे, तो आ सवालिया इंशाइया उनका सवाल नंबर दो, पहला सवाल था आ लम, अब ये आ फा ताला। तो सर मुझे ये पूछना था कि ये जो है ये इसको हम कहेंगे ये अत फोरा या कौमी पे पहले अलम याद कुम पूरा एक या कौमी पे जा रहा था, फिर ये फात अफा ताला, एक शर्तिया लफ्ज है सर। देखिए ये खिताब खिताबी चल रहा है, उसमें पहली बात उन्होंने पूछी, उसके अंदर एक और दूसरी बात कह रहे हैं, तो शर्त के तौर पे कि क्या वो वादा अल्लाह का आसान वादा नहीं था है? या फिर है ना, तो यह अर्थ कभी भी नहीं हो सकता, तो अब यहाँ पर अर्थ होगा तो इसको मातूफ लायक होना चाहिए, ये मातूफ नहीं बन सकता, तो इट्स नथिंग बट ए वर्ड विच इज जॉइनिंग द क्वेश्चंस है ना, ये पहले क्वेश्चन को दूसरे क्वेश्चन से रब्त के लिए आया, या फिर तुम तुम्हारे लिए, ठीक है सर तुम्हारे लिए। ताला ताला ये रूट वर्ड ही ताला है, और ये चूंकि इसमें बीच में अलिफ आ रहा है इस वजह से इसको हम कहेंगे महमूज अजवफ, या फिर कहेंगे मौतल अजवफ, क्या होता नहीं नहीं महमूज एन एन महमूज एन, या तो फिर कहेंगे मौतल अजवफ। और फिर ये इसका मतलब है ताला वो तवील हुआ, अभी सिर्फ ताला का मतलब है वो तवील हुआ। फिर आगे आ रहा है जार मजरूर अलैकुम, अलै की वजह से अलै हर्फ जार है और कुम एक जमीर है जो बनी इसराइल पे जा रही है, तो अलैकुम तुम पर। फिर अल आहदू जो आ रहा है वो एक इस्म है जो मारफा बिल लाम है, खास किस्म की एक मुद्दत का जिक्र हो रहा है और फिर वो मरफू है, तो वो ताला जो है उसका फाइल बन जाएगा कि क्या वो मुद्दत तवील हो गई तुम्हारे ऊपर। वेरी गुड गुड। या फिर अम जो है फिर अब अम यस सर सर अम को अब हम कहेंगे कि ये भी नहीं आप कह सकते, इसको भी नहीं कहेंगे कि एक तो बात ये कि अफा ताला अलैकुम इधर आर जैसा होता है ना अंग्रेजी में, या वो इधर क्या वो मुद्दत तवील हो गई थी, या फिर इधर और ये इस वजह से तो या फिर अरत तुम, ये फिर एक फेल आ गया, इसका रूट वर्ड है अरादा, वो इरादा किया, और ये फिर वही हो गया महमूज फा,
और या फिर मौतले मिसाल, मौतल मिसाल। और इसमें रूट वर्ड अरादा, वो इरादा किया, और तुम आ रहा है साथ में, जमीर लगी हुई है जो फिर बनी इसराइल की तरफ जा रही है, और ये पूरा एक ही फेल है, यानी तुमने इरादा किया, सेकंड पर्सन मैस्कुलाइन जेंडर और प्लूरल आ गया कि तुम सबने इरादा किया या फिर तुम सबने इरादा किया। अन आई या हिल्ला के, वो हिल्ला, हिल्ला फिर सर रूट वर्ड है सर, अन जो है मजदरिया है, वो आगे आने वाले फेल को मजदर बना रहा है, जबर आ रहा है फेल के ऊपर, एंड में वो मंसूब है। तुम बोली चली जा रही, बोली चली जा रही सर, वो नाजिल हो सर, नाजिल हो सर। जर खामोश बैठ सकते हैं, क्या लेंगे खामोश बैठ, एक मिनट। हो गया। यहाँ पर तुम बहुत गड़बड़ कर रहे हो, ये जो ये वर्ड है इसका ताल्लुक किसी और वर्ड से, किसी और वर्ड से, वो इरादा किया तुम सब में कोई मायने नहीं निकलते। हम अरद तुम क्या चीज, इसका फाइल क्या है, फाइल मौकर है, तुम है, है? फाइल है नहीं सर, ये तो पूरा एक फेल ही है ना, अरद तुम, फाल तुम, नसर तुम, इसका फाइल या क्या सर, ये जो सेकंड पर्सन प्लूरल के लिए, नहीं सर मेरा तो, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, अरद तुम गजब, इसका फाइल तुम, अरद तुम गजब, गजबुन, तुमने गजब का इरादा किया, नहीं सर वो याहिल्ला, है ना, तुमने ये इसका सर वो याहिल्ला का, सर वो याहिल्ला का फाइल बनेगा गजबुन, के वो नाजिल हो, जाहिर हो, तुमने किया आए गजबुन, वो आए अरद तुम, तो वो नसर तुम, सही है, चलो यहिल्ला गजबुन किसका फाइल है सर, यहिल्ला का, यहाँ पे या एम्प्टी हो जाएगा, उसकी जगह गजबुन आ जाएगा, क्योंकि गजब पे मरफू है गजब, और हिल्ला जो है वो फिर एक मजाफ है जो फेल की किस्म है, क्योंकि इसमें लाम रिपीट हो रहा है, हिल्ला हलला, और अलैकुम, अलै हर्फ जार है, कुम जो है एक जमीर है, तो ये जमीर जारी है बनी इसराइल की तरफ, सेकंड पर्सन प्लूरल मैस्कुलाइन जेंडर, अलैकुम जार मजरूर मुतालिकी या हिल्ला, और फिर गजबुन जो है वो फाइल मुअक्खर है, जो कि या हिल्ला का फाइल है, कि वो जाहिर हो, गजब जाहिर हो, मिन हर्फ जार आ गया, मिन रब्बी कुम, रब्बी कुम जो है वो रब्बी भी एक इस्म और कुम जो जमीर थी, ये दोनों मिलके मुरक्कबे इजाफी बन के जार से मजरूर हो रहे हैं सर, सही है सर, सिर्फ रब्बी होता है मजरूर या पूरा जो मुरक्कब होता है वो मजरूर होता है, मिन रब्बी कुम। एक बात याद रखो, मुजाफ जो है ना, इसमें मुजाफ क्या है, मुजाफ इलैह क्या है, मुजाफ ये मुजाफ जो है वो मुजाफ कुम है, सारा भूल जाते बगैर उसके काले, पहले वो आता है या वो बाद में आता है सर। अच्छा फिर रब्बी मुजाफ होता होगा और मुजाफ इलैह कुम होता होगा, नहीं सर कुछ जिस तरह से मुजाफ होता है क्योंकि सर वो जो जिस तरह से टर्म को याद रखें मुसाफिल है, उसी तरह से ये जो जो इजाफी मुरक्कब है उसमें भी पहले मुजाफ आएगा बाद में मुसाफिल है। अब आपके सवाल का जवाब यहाँ पर मिल जाएगा कि यहाँ रब्बुकुम है, यहाँ रब्बिकुम है, ठीक है। तब ये मुजाफ जो होता है, अगर वो किसी चीज का सब्जेक्ट होता है तो फिर वो
या फाइल होता है तो पेश से होगा, मफूल है तो वो जबर से होगा, और जार मजरूर है तो वो बे से होगा। तो सिर्फ मुजाफ के ऊपर अमल होगा, कुम के ऊपर अमल नहीं होगा। मुजाफ की शक्लें बदलती रहेगी। बहुत ज़माना पहले शायद वो सख़त सख़त अल-बैतू और क्या था वो दखल दखल तुल बैता, ऐसी एक मिसाल दिया था सख़ता के माने गिर जाना। सख़त अल-बैतू क्या चीज़ गिर गई? बैत घर। बैतू या बैतू कुम जो भी होगा अब वह मुजाफ पेश लेगा, और अगर वो मफूल होगा तो फिर वो जबर लेगा, और जार मजरूर के साथ होगा तो फिर वो रबी होगा। मुजाफ अपनी हालतें बदलता है किसी न किसी वजह से, फाइल हो तो पेश लेगा, या जो मरफूआत की किस्मों में से कोई किस्म है आठ तो वो पेश लेगा, बारह किस्में मनसूबात की उसमें से कोई किस्म होगी तो वो जबर लेगा, और जार मजरूर में दो ही किस्में हैं, क्योंकि मुजाफ है, मुजाफ इलैह हमेशा मस्कूर होता है, मुजाफ नहीं होता। तो ये उसके लिए रब्बुकुम रब्बुकुम यहाँ आया, रब्बी तो सिर्फ रब्बी जो है वो हाँ वो तो रब्बी जो है वो मजरूर हो गया, और फिर हाँ मिन की वजह से। ठीक है सर, फिर रब्बीकुम जो है जार वो मजाफ मजाफिल है बन के मुरक्कब इजाफी बन रहा है। यहिल्ला से मुताल्लिक फा जो आया वो फिर यहिल्ला से मुताल्लिक कितने मुताल्लिकीन है, यहिल्ला किससे कितने मुताल्लिकीन सर? एक तो अलैकुम है, यस मुताल्लिक अलैकुम, एक मुताल्लिक हुआ मिन रब्बीकुम, दूसरा मुताल्लिक नंबर टू हो गया, मुताल्लिक नंबर टू मिन रब्बीकुम। फिर फा जो है फिर एक हर्फ है कि इस वजह से, यानी जवाब शर्त या जो भी कहेंगे उसको क्या कहेंगे फा को? अब कुछ भी कहने की जरूरत नहीं है, बस एक हर्फ है सेपरेटिंग एफ। हाँ, या तो या तो या तो ये आ रहा है यहाँ पर, कई कंडीशन बता रहे हैं ऐसा करने की, चार वजूहात में से कौन सी है? कि तुम चाहते थे कि तुम पर गजब उतरे रब का तुम्हारे इस वजह से, अखलफ तुम, ये फिर एक फेल आ गया, खलाफा इसका रूट वर्ड है जिसका मतलब है वो खिलाफ किया, और ये क्या कहते हैं उसको, क्या कहते हैं वो जो होता है सही को, सलासी मुजरिद सही है, और ये आपने और क्या कहा था, मारूफ है, फेल मारूफ है और माजी मारूफ है, और इसमें अलिफ की इजाफत हो रही है इसको हम कहेंगे मजीद फी ही है ये, तो खलाफा वो खिलाफ किया, अखलाफा वो खिलाफ हुआ और अखलाफा वो खिलाफ किया, और इसमें इसकी जो फाइल है वो साथ में लगा हुआ है तुम, खलफ तुम सब ने खिलाफ किया, और तुम की जमीर बनी इसराइल पे जा रही है, और ये जो इसका जो फाइ मफूल बनेगा वो क्या चीज खिलाफ की? मौईदी, खिलाफ के क्या है? तोड़ दिया, खिलाफ किया, तोड़ना, खिलाफ तोड़ना, खिलाफ तोड़ किया कि मैंने तोड़ना है ना, ब्रोकन माई प्रो, तो ने तुम तोड़ना चाहते थे या तोड़े या तुमसे तोड़वा दिया मेरे वादे ने, मेरे से ये अल्लाह का वादा उन्होंने याद दिलाए थे, और मूसा अलैहिस्सलाम वफ़ के नबी और रसूल थे, उनसे भी वादा किया था कि हम आपकी बातों का ख्याल रखेंगे, आपके गायबाने में वही करेंगे जो आपने हमको सिखाया है पढ़ाया है, और फिर अल्लाह से भी वादा खिलाफी की मूसा अलैहिस्सलाम से, ये चार बातें उन्होंने की। फिर उसके बाद उनका जवाब आएगा, मजाक मजाक बन गया, और वो जी सर फिर आगे पढ़ूं? हाँ, ये तो सर मोईदी को तो बता दूं कि ये इसका मफूल है और वो मजाफ मजाफिल है, बस। इसमें किसी को कोई सवाल समझ में आ रहा है? ये अच्छी तरह से थोड़ा हम स्लो हो गए, कोई बात नहीं, लेकिन जी सर, सर मेरा सर कंफ्यूजन है थोड़ा सा सर। हाँ पूछिए पूछिए, कंफ्यूजन पूछते जी सर। जी सर, ये जो हम करते हैं ना अरज तुम, और फिर हमने अखलफ तुम कहा है कि तुमने इरादा किया और फिर खिलाफ किया तुमने,
तो सर हम इसको फिर एक लफ्ज बोलेंगे, हम इसमें नहीं कहेंगे कि इसमें फेल और है जमीर है। बिल्कुल कहेंगे ना, ये जमीर है ना तुम। जी तो सर दो वर्ड है कि फेल और जमीर है। हाँ ये बोला ना उसने, उमरन ने कहा जमीर है, कहा यकीनन का मुझे तो ये नहीं सर, ये हम पहले कर एक ही वर्ड है, नहीं सर एक ही वर्ड है, याइद को एक ही है, अरत तो एक ही है, अखलफ तुम एक ही है, ये पूरा एक फेल है। अच्छा इसको दो नहीं कहेंगे हम फिर, कि दो है इसमें फेल और जमीर नहीं कहेंगे हम फिर। नहीं नहीं इसका फाइल मौजूद है तुम की शक्ल, जो गर्दान में आ रहा है ना, जो गर्दान में नसर तुम नसरना, तो उसमें वो फाइल जो है जम हो गया, तो सूरत में एक ही कौन करेंगे एक ही। सर मेरा एक क्वेश्चन है, ये आपने कहा था कि गदबा एक वर्ड है और गदीबा एक वर्ड है, तो ये जिसमें ये आ रहा है गदबानी, तो ये गदबानी किससे ताल्लुक रखता है, गदबा से या गदीबा से, इसको कैसा डिफरेंशिएट करना हम? डिक्शनरी देखना, खुद से कोई काम नहीं कर सकते, मुझे भी जरूरत पड़ती हर लैंग्वेज के आदमी को, बहुत सी चीज़ों में डिक्शनरी देखना पड़ता, तो खाली उसके डिक्शनरी देखने का तरीका, रूट वर्ड में जाएंगे तो दोनों वर्ड मिलेंगे, गजीबा भी मिलेगा गजबा भी मिलेगा, उसके पूरे इस्तेमाल जितने इस कस्म से गजबा और गजीबा इस्तेमाल हुआ है वो पूरे इस्तेमाल रहते हैं, उसको डिफ्रेंशिएट खुद से नहीं कर सकते, उसके लिए थोड़ी मेहनत करना पड़ता है, डिक्शनरीज इवन इन इंग्लिश लाखों पढ़े हुए हैं, लिटरेचर से भी एम ए करने के बाद उसके बावजूद भी कोई एग्जाम नहीं कर सकते कि मैं पूरी अंग्रेजी की हर लफ्ज़ के मायने जानता हूँ, देर आर समटाइम्स सम डिफिकल्ट वर्ड्स कम अप एंड वी हैव टू रिफर द डिक्शनरी, ये तो अरबी है, सो एनी डिक्शनरी, ऑनलाइन डिक्शनरीज अवेलेबल हैं, ऑनलाइन अमरीका क्या है वो अरबिक डिक्शनरी, अरबिक इंग्लिश अरबिक उर्दू आप टाइप करके रखें अपने पास सेव कर लें, तो ऑनलाइन भी आपको डिक्शनरीज मिल जाएंगे, इट्स नॉट नेसेसरी दैट यू शुड हैव ए हार्ड कॉपी ऑफ ए डिक्शनरी, उसमें आपको बहुत आसानी है, ऑनलाइन में सिर्फ गजबा या गजीबा टाइप करो तो दोनों फेल जो है रूट वर्ड सामने आ जाएंगे, उसके बाद उसके जितने इस्तेमाल हैं वो सब सामने आ जाएंगे, अब जुमले के लिहाज से कौन सा इस्तेमाल यहाँ पर आ रहा है ना, ये किसी का माल हड़प नहीं कर लिए थे इसलिए दिस इज फ्रॉम गजीबा, दिस इज फ्रॉम गजीबा, तो वो गजब में आए इसम बनेगा तो उससे बनेगा वो सारी चीज़ें, ठीक है, वैसा अपने लिहाज से हम डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते, फॉर देट वी हैव टू डू सम वर्क। ओह सॉरी मैं केस को निजाम भेज देती हूँ, ओह सॉरी सॉरी सॉरी, और कितना टाइम बाकी है, तुम आसिफ पढ़ सकते हैं तो। सर एक और बात पूछनी थी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बोलो साजिदा। सर ये जो मौईदी है एंड वाला, जी सर, सर ये जो वादा जो पहले आया था जिसका हमने रूट वर्ड निकाला था वाओ आईन और दाल, तो सर ये जो मौईदी है ये डिफरेंट है उससे या सेम रूट वर्ड में मीम की इजाफत है? साजिदा पहले वो फेल है या इस्म है ये डिसाइड करो, ये मौईदी फेल है या इस्म है, क्या है मौईदी? मेरा वादे मौईदी होगा सर इसम। फिर अब फिर उसको वैसे वो सेम वर्ड है नहीं, उसने वादे से मौईद है ना, जो वादा किया वो मौईद कहलाता है, ड्राइव्ड इसमें, इसमें फाइल है और यह आने से मजाफ मजाफिल है बना, मेरे से किया हुआ वादा, वादा है ना मौईदी, तुम्हारा मेरे से किया हुआ वादा, उर्दू में तर्जुमा करेंगे तो एक से जायद अल्फाज इस्तेमाल करना पड़ेगा कि मौईदी तुम्हारा
वादा मेरे से उसके खिलाफ तुम जाना चाहते थे। सो फर्स्ट दैट्स व्हाई वी आर डूइंग इन डिटेल, एक एक वर्ड है, वो इसम है, फेल है, अगर फेल है तो फिर उसकी कौन सी कस्म है, इसम है तो या मिलने से क्या हो रहा है ना, और या से कोई इसम नहीं बनता बल्कि वो तू से या फिर ना से बनता है अगर मुतकल्लिम है तो, वाद ना अगर रहा तो हमने वादा किया है ना, वाद तू कहा तो मैंने वादा किया। ओके जी सर, इज इट क्लियर? जी सर, सर 87 तो यहाँ पे सरफी तहलील की अहमियत पता लग गई, क्योंकि मैंने ये भूल गई इसकी सरफी करना और ये बताना कि ये एक इस्म है, ड्राइव नाउन है और या जमीर है वो भी इस्म है, इसकी सरफी नहीं की, तो अब समझ आ रहा है कि देखें पता ही नहीं चल रहा कि ये बताएंगे। फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सी चीजें हम कर ले रहे हैं, बहुत सी चीजें निकल जाती हैं अगर जहन में हो तो खुद भी गौर करना चाहिए। पूरी चीज़ें मैं वो क्या है वो फार्मूले के डब्बे तो लेके नहीं फिर सकता ना, फार्मूला मालूम है? व्हाट इज फार्मूला? जी जी सर, सर वो जिससे सॉल्व करते हैं कोई प्रॉब्लम। अरे वो फार्मूला नहीं, और क्या बच्चों का दूध का फॉर्मूला? यस वो मैं जो हूँ जितना हो सकता है वो आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ। यू आर द ग्रोन अप पीपल, यू हैव टू प्रिपेयर योर ओन फूड। कल आपका सवाल था ना कि सरफी तहलील क्यों जरूरी है, नहवी है जरूरी, मतलब तो ये है ना जरूरी, हमें ये पहले गौर करना कि हम कर रहे हैं लेकिन बस चीज़ें छूट जाती हैं, उसमें अफसोस नहीं करना है। वो फार्मूले का जिक्र इसीलिए लाया कि अपना खुद भी कोई फूड तैयार कर लेना चाहिए, अब आप फार्मूला पीने के खाने के स्टेज से बाहर हैं, इसीलिए मैं कहा कि मैं फार्मूला लेके तो नहीं फिर सकता, दैट्स एवरी थिंग आई हैव टू मेक ए फूड फॉर यू। उसमें हमको अब इस स्टेज पे हैं, क्या कुछ चीज़ छूट गई तो अपने तौर पे भी कर ले सकते हैं, नहीं बिल्कुल डाउटफुल है, समझ में नहीं आ रही है, तो यू कैन आस्क ऑल्सो, ठीक है। लेकिन ऐसी बातें कि बिल्कुल हर चीज़ मैं या हमारा ही समझाएंगे, रीडर ही समझाएंगे, नामुमकिन में से। 4 मिनट है तो दुआ हुआ करो, ये फिर इत्मीनान से पढ़ते हैं 86। अब तुम्हारे ये आखिरी है, बहुत हो जा रहे हैं तुम्हारे को, अब ये उसके बाद की किसकी है कल, ये किसकी थी 87 किसको जा रही है? तुम्हारा? नहीं नहीं सर वो तो मेरी है, अभी 3 हो मेरी, सर मेरी है 80, तो 2 हुए तुम्हारे, 87 थी ना इससे पहले के क्लास में, एक करे थे आज 2। अच्छा सर, सर इससे पहले की क्लास में वो आधी थी, फिर मैं वो पूरी नहीं हुई थी तो इस वजह से फिर किसी और ने कर दी थी शायद, वो फातिमा ने 3 हो गई। हुमैरा आपकी 3 हो गई, 87 राशिदा की है। जो राशिदा खाला 1 हुई, नहीं उनके, उनके वो आपने जो असाइन की थी आप व्हाट्सएप में जाकर, विल शी बी एबल टू अटेंड द नेक्स्ट क्लास? बहुत लंबा, बहुत जी सर, इंशाल्लाह मैं और राशिदा हम दोनों इंशाल्लाह कर लेंगे सर। नहीं नहीं ये मुझे कहें तो मैं कर लूँ, राजा से कहें तो वो कर लेगी। नहीं नहीं उनकी अगर बारी है तो वही सर, असाइन हुई है राजदा को सर। जी सर, हाँ तो वह काफी दिन है, तबीयत तो खराब नहीं होगी कि नेक्स्ट? जी सर, नहीं नहीं सर इंशाल्लाह, तो इंशाल्लाह राशिदा विल डू। अब दोनों मिलके तैयारी करिए, राशिदा करेगी। ओके कम ऑन, इसलिए कि एक ही सर, वो राशिदा कर चुकी है इसकी तैयारी है। हाँ तो फिर वो करेंगे ना इंशाल्लाह। चलो दुआ करो जल्दी से अभी। यस ओके, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। या अल्लाह पाक परवरदिगार, हमने जो पढ़ा, जो समझा, जो समझने की कोशिश की, उसमें कहीं कोई गलती कोताही हो गई तो सब माफ़ फरमा दीजिए, और हमारी इस कोशिश को अपनी बारगाह में कबूल फरमा लीजिए, और इसको हमारी आखिरत का जरिया बना दीजिए। या अल्लाह जो हाजरीन महफिल हैं इनको कोई तकलीफ़ कोई परेशानी सब, और दूसरे भी सब लोग दुनिया में सर इस वक्त परेशानी के आलम में, सब की परेशानी दूर फरमा दें, इस कोविड से हम सबको निजात दिला दें,
और हमारे इस अल्लाह ताला के जो कुरान पाक है इसके जो हुकूक हैं वो तमाम के तमाम अच्छी खुश असलूबी से अदा करने की तौफीक अता फरमाइए, इसमें इस्तेकामत अता फरमाइए और हमारी कोशिश को कबूल फरमाइए और सर को की कोशिश को कबूल फरमाइए, उन्हें सेहत ताकत और हिम्मत और अता फरमाइए। वाखिरु दावाना ये जो पहले आमिना है ये कोई और आमिना है या वो ये हमारी आमिना जो देर से उठने वाली वो आमिना है? अगर वो आमिना है तो इसको ना झलक दिखा। हाँ ये वही आमिना है, कभी कभी आती है हमारी आमिना, तो इसको उसको चुपकी गोली कोई खिला दिए क्या? कोई चुपकी गोली मालूम? चुपकी गोली कैसा बोलता है हमारा? वालेकुम क्या होगा तुम्हारे को, चुपकी गोली पढ़ना चाहते हैं ना लिखना चाहते हैं? और कभी क्लास में देखता हूँ, पहले क्लास में अभी तो पढ़ते थे, कॉन्फिडेंस ही नहीं आ रहा, इतने अरसे से मिस किया है तो अब कॉन्फिडेंस ही नहीं आ रहा। अभी क्यों नहीं आ रहा, इतने बरसों से पढ़ रहे हो और ये साथियां भी हैं मदद करने के लिए, सबसे तुम्हारी दोस्त नहीं, अभी एडिशन हो गया ना, एडिशन जी सब्सट्रैक्शन और ना एडिशन हुआ, ग्रामर नहीं नहीं कुछ नहीं हुआ, सब वैसे ही चल रहा है इंशाल्लाह सर, बैक टू रूटीन इंशाल्लाह। उसको बता देना जब भी पढ़ना है तो वो मुझे पूछे कि अब तुम्हारे को शरीक कर लेगी। जी जी क्लास में तो तुम इतना बोलते थे कि मैं तंग आ जाऊं। इंशाल्लाह जी, सीजनल स्टूडेंट हैं ये, सीजनल जी नहीं जो मेरा, मैं घर के बनाने के चक्कर में आउट थी। ओके नहीं नहीं हमें क्या पता, ऐसा नहीं हुमैरा ना जी, घर में अभी बना रही हूँ हुमैरा। हाँ लेकिन यू आर अ गुड स्टूडेंट ना, नो आर्ग्यूमेंट्स हुमैरा। जी सर, जी सर, सीजनल नहीं बोलते, मूडी स्टूडेंट बोलते ये सर। चलिए आमना को कुछ भी कहा जा सकता है। ओके अल्लाह हाफिज, सलाम अलैकुम, ठीक है आपका हुक्म, वालेकुम अस्सलाम।